दोबारा बोलो। नमस्कार सभी भाइयों को। ये गाड़ी आई है, इसके कुप्पे में बहुत आवाज़ आ रही थी, कट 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 कट। ये कुप्पा अंदर से कट गया है। इन्होंने लोकल स्टार पिन डलवा ली। लोकल स्टार पिन का देखो चूरा दिखाइए, ये कैसे हुआ। किसी भैया क्या दिक्कत हो रही थी तुम्हारी गाड़ी में? भैया क्या दिक्कत हो रही थी? भैया हमारी गाड़ी में आवाज आ रही थी, पहिया में चल रहा था हमारा, हाँ। कट कट आवाज आ रही थी इसके अंदर। ये इसलिए आ रही थी, स्टार पिन टूट गई थी। ये तुमने अच्छा। लोकल स्टार पिन डलवा ली, कुप्पा था हमारा तुम्हारा कटा हुआ। कौन से मिस्त्री से डलवाई तुमने? भैया मिस्त्री तो अपना ही था। अपने ही था, उसने चेक नहीं करा कुप्पा कटा हुआ था। अब उन्होंने चेक नहीं करा, ये कुप्पे की वजह से स्टार पिन आपकी टूट गई है। हमारी अब गलती थी आपका, ना। हाँ, अब आपका कुप्पा भी गिरेगा। अच्छा, ये देखिए कुप्पा भी गिरेगा आपका। अच्छा, और स्टार पिन भी गिरेगी। वीरा की अच्छा, मतलब ये हमारे मिस्त्री चेक नहीं करा, हाँ। मतलब इस कर में डबल हुआ। हाँ, आपके मिस्त्री ने चेक नहीं करा, इसलिए आपकी दिक्कत बनी। अच्छा। अब आपका ये दोनों चीज गिरेंगी। अब हम नहर पे आए हैं, हाँ, नहर पे काम कराने आए अपने मिस्त्री से हम। अब मिस्त्री बढ़िया है ये वाले, अब है ना? आपकी बिल्कुल ओके हो जाएगी गाड़ी ना। अच्छा। आवाज आएगी कुप्पे में ना कुछ, पर वीरा का गिरवा है। वीरा अच्छा, वीरा के गिरवा है कुप्पा और स्टार पिन दोनों। ठीक है। गिरो।